हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल मेडिसिन इंक्वायरी में। दोस्तों, आज बात करेंगे हम जो सूखी खांसी का सिरप जो आता है वो कौन सा होता है और कैसे इसको लिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मेरे आगे में आप देख रहे हैं 4 पीस पड़े हुए हैं, सब अलग अलग कंपनी के हैं और भी कई कंपनी के आते हैं। मैं आपको इसका फार्मूला बता दूंगा, सिर्फ उस फार्मूले के जरिए आप कहीं से भी कोई भी कंपनी का सिरप ले सकते हैं। सबसे पहले मैं ग्लेनमार्क का जो आता है एस्कोरिल डी प्लस, दोस्तों इसका फार्मूला आप देख सकते हैं। मैं जूमिंग करने की कोशिश करूँगा। डेक्सोमेथोर्फिन, फिनाइलफेप्रामाइन और क्लोरफेनामाइन। डेक्सोमेथोर्फिन जो होता है, डेक्सोमेथोर्फिन जो होते हैं सूखी खांसी में आता है काम। जो फिनाइलफेप्रामाइन है ये एक कोल्ड एलर्जी में भी काम आता है और क्लोरफेनामाइन एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है। तीनों का कॉम्बिनेशन होता है। जैसे सूखी खांसी होती है, किसी को कोल्ड होता है, साथ में आँखों से पानी आता है, इन बेस में ये कफ सिरप दिया जाता है और ये एक एंटी एलर्जिक सिरप है। और इसी तरह मेरे पास में ग्लेनमार्क का ही एलेक्स कफ सिरप है, इसमें भी ऐसा ही है, आप देख सकते हैं। ठीक है, डेक्सोमेथोर्फिन, फिनाइलफेप्रामाइन और क्लोरफेनामाइन। और ये एक बेनाडिल डीआर, इसका तो आपने एडवर्टाइजमेंट भी देखा होगा। इसमें सिर्फ अकेला ही डेक्सोमेथोर्फिन है, क्योंकि ये डीआर का मतलब ड्राई कफ है। ठीक है, ये सूखी खांसी में डेक्सोमेथोर्फिन जो है सूखी खांसी में काम आता है। ठीक है, ड्राई कफ, गला, सूखी खांसी, अल्कोहल फ्री, शुगर फ्री, मिंथोल, लेमन फ्लेवर, ऐसे कई कंपनी ने अपने सिरप के बारे में कुछ एडवर्टाइजमेंट की है। और इसी तरह से एक एल्कम का आता है डेक्सोमेथोर्फिन, क्लोरफेनामाइन और फिनाइलफेप्रामाइन, इसका भी सेम कंपोजिशन है। जो ये चारों हैं सब सूखी खांसी के लिए है। इनमें से आपको उस जगह पर कोई भी कंपनी का मिलता हो, पर इसका कॉम्बिनेशन जो होता है ये सूखी खांसी में ही काम होता है। आपको कंपोजिशन भी बता दिया हूँ मैं, आप ले सकते हैं। और इस कफ सिरप का जो डोज है उसको लेने का तरीका है, जब आप अडल्ट 12 साल से ऊपर हैं, 12 साल या 15 साल से ऊपर हैं, आप 10 ml दिन में 2 बार ले सकते हैं। और या 5 ml, इससे कम उम्र वाले को 5 ml, उससे कम वाले को 2.5 ml डिल्यूट करके पानी के साथ ले सकते हैं। और इस सब कंपनी का अपना अपना MRP होता है। इसका MRP जो है 105 रुपये है एस्कोरिल का, और बेनाडिल का है 93, और इसका है अल्ट्राडीएम का 70 और एलेक्स का है 99। हर कंपनी का अपना अपना प्राइस होता है। आपको इससे सस्ता भी मिल जाएगा, 60 भी आता है, 50 भी आता है। जो सा कंपनी आपको बेटर लगे वहाँ पर उस कंपनी का आप ले सकते हैं। दोस्तों, आई होप आपको अच्छा लग गया होगा मुझे वीडियो, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और इसी तरह मैं आपके लिए और भी वीडियो बनाता रहूँगा। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर और लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। तो एक ज़रूरी बात जो मैं बताना चाहता हूँ, इन दवा को सेवन करने से पहले आप एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें।